المطهرين الأنجبين الذين أصحب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. نام کے لیتے ہی انسان کی کیفیت بدل جانا چاہیے.
خالق کائنات نے پوری دنیا میں سب سے پہلے جو نام رکھا وہ ہے محمد، پھر دوسرا نام جو میرے مطابق ہے وہ ہے علی، اور تیسرا نام جو خالق نے رکھا وہ ہے فاطمہ۔ چوتھا نام امام حسن مشتبہ، اور پانچواں نام خالق نے جو رکھا وہ حسین سرکار سید الشہداء۔ سلطانپور سے اتنی دور آنے کے بعد یہ نام پڑھنا کہ دیکھیے پنڈتن کے نام مولانا بتا رہے ہیں، یہ ایک سوچ ہوتی ہے آدمی کی، یہ تو ہمارے گھر کے بچے بچے جانتے ہیں۔ میں نے تو دیکھا ہے کہ یہ نام لینے والا ہی زمانے میں کامیاب ہوا، اور جو ان ناموں سے منحرف ہوا وہ نہ دین کا ہوا اور نہ دنیا کا ہوا، دونوں جہان کی سعادتوں سے وہ محروم ہوا۔ غرض خالق کائنات نے یہ پانچ نام سب سے پہلے رکھے، جس میں محمد، علی، فاطمہ، حسن، حسین۔ میں توجہ چاہ رہا ہوں، ذرا سا ایک چیز کی بات ہے، دیکھیے اگر بچہ بہت عزیز ہے آنے والا تو جیسے ہی دستک ہوتی ہے کسی بچے کے آمد کی، میں اس سے زیادہ مہذب انداز میں نہیں کہہ سکتا، جب بھی کسی بچے کے آمد کی دستک ہوتی ہے تو ننیال اور ددیال میں کھلبلی مچ جاتی ہے نام لکھنے میں۔ توجہ اور ننیال بھی نام رکھنے کے لیے بہت خوش ہوتا ہے، اس کے دل میں ایک اشتیاق پیدا ہوتا ہے کہ ہونے والا بچہ یا بچی اس کا نام ہم رکھیں گے، اور ننیال میں ددیال میں دونوں طرف ایک عجیب بات ہوتی ہے، پھر اس میں دو قسمیں ہو جاتی ہیں، کچھ بچوں کے نام خالی ددیال میں رکھ دیے جاتے ہیں، ننیال والوں سے کوئی مطلب نہیں، اسی نام کو دوبارہ کرتے ہیں، اور کچھ بچے ہمیں لگتا ہے کچھ زیادہ عزیز ہوتے ہیں ننیال اور ددیال میں ملا کے، تو ایک نام ان کا ننیال سے ہو جاتا ہے، ایک ددیال سے ہو جاتا ہے، کچھ دن تک رسا کشی ہوتی ہے کہ ننیال والا نام پکارا جائے یا ددیال والا پکارا جائے۔ سلامات ہو کے بدل رہا اکثر یہ ہوا ہے کہ ددیال کا نام رکھا ہوا ہی غالب آ جاتا ہے، چونکہ عقیقہ وہیں سے ہونا ہے، اب وہیں سے ہونا ہے، ساری چیزیں وہیں سے ہونا ہے، ٹیوشن وہیں سے ہونا ہے، بچے کے سارے انساری آئی ڈیز وہیں سے بننا ہے، لہٰذا جیت ہوتی ہے ددیال۔ غرض یہ کہ آنے والا اگر محترم ہے تو اس کا نام رکھنے میں گھر والے بہت کوشاں ہوتے ہیں، مگر کتنا مقدر بلند ہے ان گھر والوں کا جن کے گھر میں آنے والوں کا نام خود خدا نے رکھ دیا۔ نام آپ کو یاد آئیں گے، اگر یاد آ رہا ہے تو مجھے دعا دے دیجیے گا،
कितनी मुबारक साथ है जनाबे खदीजतुल कुबरा। जनाबे खदीजा का नाम लेने के बाद कुछ नाम जरूर याद आते हैं और याद जरूर आए होंगे, मुझे नहीं याद कराना, खाली इशारा मैं बच्चों के लिए कर रहा हूं कि क्या मुबारक साथ है जनाबे खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा और सरकार रिसालत माआत का, कि इनकी बच्ची का नाम खालिक कायनात ने फातिमा रखा। मैं तवज्जो चाह रहा हूं, यानी जनाबे अब देखिए मुझे जरा सा कुछ कहना ही पड़ता है, मैं मजबूर कहता हूँ, अजवाज पैगंबर में ये शरफ सिर्फ जनाबे खदीजा को हासिल है कि उनकी बच्ची का नाम खुदा ने रखा। ये नाम खालिक कायनात ने फातिमा रखा। मैं धीरे धीरे पहुंच रहा हूं अपनी बात तक और मुझे आज सिर्फ खवातीन के ही सिलसिले से थोड़ी देर आपकी खिदमत में गुफ्तगू करना है और उसके बाद फिर मेरा नाम लेने को जी चाहता है जनाब फातिमा जहरा और जनाब अली मुर्तजा की। क्या अजमत है कि इनके, देखिए अब यहीं से जरा सा रुख चेंज हो रहा है, उसमें आप मेरा साथ जरूर दीजिएगा। देखिए जनाब आमिना और जनाब अब्दुल्लाह के फर्जंद का नाम खुदा ने रखा, वो एक यानी मोहम्मद मुस्तफा। मैं दुआ करता हूं, मैं तवज्जो चाहता हूं, जरा सा गौर फरमाएं। एक नाम जो सबसे पहला खुदा ने रखा मोहम्मद, वो एक नाम रखा जिसके वालिद हैं जनाबे अब्दुल्ला और जिनकी वालिदा है जनाबे आमिना। फिर दूसरा नाम खुदा ने रखा जिनकी वालिदा है जनाबे फातिमा बिनते असद और वालिद है जनाबे अबू तालिब, वो नाम है अली। मैं तवज्जो चाह रहा हूं। तीसरा नाम जो खुदा ने रखा उनकी वालिदा है जनाबे खदीजतुल कुबरा और बाप है हुजूर सरवरे कायनात, ये भी एक नाम। पहली मंजिल में भी एक नाम, दूसरी मंजिल में भी एक नाम और तीसरी मंजिल में भी एक नाम। मैं तवज्जो चाह रहा हूं, मगर कैसे मैं जिक्र करूं अपनी जबान से उस मां का और उस बाप का जिसके दो दो बच्चों का नाम खुदा ने रखा। और वो है जनाबे फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा और जनाबे अमीर अलैहिस्सलाम जिनके दो फर्जंद का नाम खुदा ने रखा। मैं कुछ अर्ज कर रहा हूं, जिसके दो फर्जंद का नाम खुदा ने रखा और अगर आप चाहें तो ये क्रेडिट किसी और जगह चला जाता है। मैं तवज्जो चाह रहा हूं, जनाब अब्दुल्लाह के यहां जब खुदा ने नाम रखा तो मोहम्मद रखा एक नाम, मगर जब जनाब अबू तालिब के यहां नाम रखा तो अल्लाह ने उस नाम का सिलसिला बंद नहीं किया। Yeah.
आमीन से आशना है, इसलिए कि ये मजमून अगर नाम वाम का कहीं पढ़ने लगी है, तो ज्यादातर जो नाम वाम पे पढ़ते हैं वो अंग्रेजी नाम लेके और अरबी नाम लेके थोड़ा सा कमेंट करके चले जाते हैं, मगर मैंने कुछ दूसरा तरीका अपनाया है कि खालिक़े कायनात ने जब जनाब अबू तालिब के घर से नाम रखना शुरू किया तो फिर अली और अली के बाद एक दो नाम में नहीं बारह बारह नाम इस घराने के खुदा ने रखे हैं। मैं तवज्जो चाह रहा हूं, आप जिसका नाम रखते हैं उसकी हिफाजत आप करते हैं। जिसका नाम आप रखते हैं उसकी हिफाजत आप करते हैं, जिसका नाम खुदा रखता है। अब कितने दिन इमाम की गैबत में शर्म में मर जाइएगा। अभी कुछ लोग फुरादा मंदिर सुन रहे हैं, सलावात पढ़ने वाले हिफाजत करते हैं, और जिसका नाम खुदा रखेगा उसकी हिफाजत खुदा करेगा। तो कितने नाम रखे खालिक़े कायनात ने, एक घर हमें मिला जनाब अबू तालिब का, जिस घर में खालिक़े कायनात ने मुसलसल 12 नाम रखे हैं। और ये कौम भी अजीब फजीलत की मालिक है कि और कोई नाम भूल जाए या न भूले, मगर ये 12 नाम इसे जरूर याद रखते हैं। मैं बच्चों चाह रहा अपने बच्चों को ये नाम जो खुदा ने रखे हैं वो जरूर हम याद कराते हैं। अब अगर कोई 12 इमाम का नाम बच्चा ले रहा हो, देखिए तो दीवाने हैं इमामों के, उनका नाम रखते रहते हैं, तुम्हें पता ही नहीं है अल्लाह ने रखा है इसलिए हम नाम डाल देते हैं। मोहम्मद, अली, फातिमा, हसन, हुसैन, और जब जनाब अबू तालिब के घर से सिलसिला शुरू हुआ तो खालिक़े कायनात ने मुसलसल 12 नाम रखे। और भी खालिक़े कायनात ने नाम रखे, मुझे उन सबसे बहस इस वक्त नहीं, इसलिए कि एक ही मौसम में बहुत सी चीजें बयान नहीं की जा सकती, तो ये नाम रखने का तरीका है। मैं आपसे अर्ज करूं कि खालिक़े कायनात जिसको ज्यादा अहम समझता है उसका नाम जरूर लेता है। मैं तवज्जो चाह रहा हूं, या खालिक़े कायनात की नजर में कोई आदमी बहुत बुरा है तो खुदा उसका भी नाम ले लेता है। देखिए दोनों रूप हैं, या तो बहुत अच्छा है खालिक की निगाह में तब खालिक उसका नाम लेगा, और या वो बहुत बुरा है तब खालिक उसका नाम लेगा। मैं तवज्जो चाह रहा हूं, जो अच्छे थे उनका सबका नाम खालिक़े कायनात ने जा बजा तो कुरान मजीद में जिक्र किए हैं, आदम, नूह, इब्राहिम, इस्माइल, मूसा, ईसा। मैं तवज्जो चाह रहा हूं, कुछ नामों की तकरार भी खालिक़े कायनात ने बराबर की है मुसलसल, जैसे जनाब मूसा का जिक्र आपको कुरान मजीद में बहुत मिलेगा, हजरत आदम का जिक्र आपको कुरान मजीद में बहुत मिलेगा। अब मैं मजमून को बिल्कुल समेट रहा हूं, तो मैं तवज्जो चाह रहा हूं जरा सा गौर फरमाइएगा। तो अब यह नाम कुछ खालिक़े कायनात ले लेता है, कुछ नहीं लेता है। बहुत से लोगों की जिद है कि जिसे आप बहुत बुलंद समझते हैं, यानी हजरत अली अलैहिस्सलाम, उनका नाम कुरान मजीद में नहीं है, लिहाजा हम नहीं मानेंगे। तो हमने कहा बस यहीं पे कसम खा के कहो कि जिसका नाम कुरान में नहीं होगा हम उसको नहीं मानेंगे।
अवतार का नाम कुरान में नहीं है। जरा सा गौर फरमाइए, कभी आपने सुना होगा कि मौलाना मौसूफ या उसके सिफत से शायर मोहतरम या खतीब अहले बैत, यहां नाम तो नहीं लिया गया ना, कुछ हस्तियां ऐसी हैं जिनको सिफत से याद किया जाता है। मैं तवज्जो चाह रहा हूं, और अगर आप कुरान ध्यान से पढ़ेंगे तो जितने सिफात अली के कुरान में जिक्र हैं, मैं तवज्जो चाह रहा हूं, जितने सिफात अमीरुल मोमिनीन के कुरान में जिक्र हैं, शायद ढूंढने से भी आपको कहीं मिल जाए। मैं तवज्जो चाह रहा हूं, देखिए आजकल एक मुश्किल ये भी आ गई है, कई गरोह हो गए हैं, कुछ उसूली हैं, कुछ अखबारी हैं, और न जाने कौन कौन से ग्रुप आ रहे हैं, ये मौलाई हैं, ये मुफस्सिर हैं, न जाने कौन कौन सी बात है। ये भी हो चुका है कि जो अली के फजाइल पढ़ रहा हो वो अखबारी है, जो मसाइल बयान कर रहा हो वो मुफस्सिर है, जबकि हमें दोनों चीजों की जरूरत है, मसाइल की भी जरूरत है और आल मोहम्मद के फजीलत की भी जरूरत है। न जाने कैसी कैसी बातें दरमियान में आ रही है, बहरहाल हम इसे ज्यादा रुख नहीं देखते, और ये तो आज इत्तेफाक से मेरी जबान से निकल गया, वरना मैं अपनी तकरीरों में इन सब चीजों को बिल्कुल जगह ही नहीं देता हूं, इसलिए कि डरे वो दीन के बारे में जिसका दीन खतरे में हो। बारे में
नहीं मालूम अभी दीन है भी हमारे पास के देखिए हमारी नमाज में सजदे सहो तो हो सकता है
मैं तवज्जो चाह रहा हूं, मैं नमाज पढ़ रहा हूं, उसमें सजदे से होगा, इसलिए अगर हम कुछ भूल गए गैर रुकन में से, तो सजदे से हो करके उस रुकन को पूरा कर लेंगे, नमाज सही हो जाएगी। मैं तवज्जो चाह रहा हूं, मगर पहले से नमाज का सही होना जरूरी है। मैं तवज्जो चाह रहा हूं, अगर मैं कुछ भूल गया हूं तो पूरा होगा, हम भूल सकते हैं। भाई सजदे सहो का हुक्म क्यों आया? हम गलती करते हैं इसलिए सजदे सहो है। नमाज एहतियात क्यों है? इसलिए कि हमसे गलती होती है। अब बात समझ में आ गई, अगर गैर मासूम अपनी नमाजों में सजदे सहो न करे तो वो दीन का जिम्मेदार हो सकता है। Number 5।
खातिमा है। एक बात और समझ में आ गई, अल्लाह के घर का जो खातिम होगा वो खुदा की तरफ से होगा। देखिए ज्यादा उसमें तफसील में न जाने की वजह से चाहता हूं जल्दी से आगे बढ़ रहा हूं। देखिए खातिम हरम जनाब मरियम को खुदा ने बनाया, चाहे एक हरम का खातिम हो चाहे दो हरम का खातिम हो, वो इंतजाम खुदा की तरफ से होना चाहिए। इसलिए जनाब मरियम मुंतखब की गई है खिदमत के लिए, तो वो भी इंतजाम खुदा ने किया। अल्लाह ने आदम को इस्तफा किया, वनूहन और नूह को इस्तफा किया, इब्राहिम को इस्तफा किया, तो ये सारे नाम बता रहे हैं कि अल्लाह ने जिसे जिसे चुना है वो सब मासूम थे। मैं तवज्जो चाहना, और जब जमाने मरियम की बारी आई तो अल्लाह ने बिल्कुल साफ तरीके से एक सिफत और आप तक पहुंचा दूं, शायद आपको आप खुश हो जाए। फिर इस बात से अल्लाह ने कहा इन्नल्लाह अस्तफा के, ए मरियम हमने तुम्हें इस्तफा कर लिया, वताहरते और तुम्हें पाको पाकीज़ा करार दिया, वस्तफा के अला निसाई आलमी। इसका मतलब खुदा एक सिफत और बयान करना चाहता है, हम जिसे चुनेंगे उसका खाली मासूम होना काफी नहीं है, उसे पाक भी होना। Yeah.
پہلے چھوٹے بچوں سے، مقامی شعرا سے پڑھوایا جائے، یہی تو میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں، سمجھنے
कभी ये अपने जैसा हो ही नहीं सकते, इसलिए कि जब कुछ नहीं था खुद पैगंबर ने फरमाया अब बोलो मा खलक अल्लाह नूरी, सबसे पहले अल्लाह ने मेरे नूर को खल्क किया। मगर सिर्फ एक बात रह जाएगी, अगर मैं इस मजमून को थोड़ा सा और आगे बढ़ा दूं तो जनाब ने मरियम सलामुल्लाह अलैहा कि जब खिलकत हुई और वो दुनिया में तशरीफ लाई तो अल्लाह ने उन्हें इस तरह से खिताब किया, या मरियमो इन्नल्लाह अस्तफाके, ए मरियम तुम्हें अल्लाह ने इस्तफा कर लिया। देखिए तावील आयातुल बाहिरात के मुसन्निफ ने तफसीर में लिखा है कि जिसके लिए इस्तफा का लफ्ज है उसके लिए जरूरी है कि वो मासूम हो और पाक हो। मैं तवज्जो चाह रहा हूं और इस्तफा के माने चुनने के हैं, तो जब इस्तफा के माने चुनने के हैं और इस्तफा का लफ्ज उसी के लिए इस्तेमाल होगा जो मासूम होगा और पाक होगा, तो गैर मासूम के लिए इस्तफा का लफ्ज इस्तेमाल, वरना पूरे कुरान में आप उठा के दिखा दीजिए कि अल्लाह ने किसी गैर मासूम को कहा हो इस्तफा। ये और बात है कि गैर मासूम लोगों का मुकद्दर इतना बुलंद हो गया